हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आपके लिए लेके आया हूँ एक नया ब्लॉग। ठीक है, तो जैसे आज मैं कोचिंग गया था, कोचिंग रोज जाता हूँ, तो मेरा दोस्त मिल गया। देखो मस्त है यार। मैं दोनों हम साथ में रहते हैं। ठीक है, तो ये बहुत पागल दूध निकलते हैं हम दोनों। अभी भी मस्ती करते आ रहे थे। ठीक है, और यहाँ से वो उसका घर चला गया और ये मैं यहाँ से मैं मेरे यहाँ तरफ निकल जाता हूँ। और आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरे को सब कुछ दिखाया। इसलिए प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लेना।